हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपक देवोतालोनाथ, सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। भाइयों, हम आपको बताने जा रहे हैं राजस्थान की मौसम विभाग की जानकारी। जी हां भाइयों, राजस्थान के अंदर 24 घंटे के अंदर हाई अलर्ट जारी किया गया है। राजस्थान के इन जिलों में आ सकती है बरसात। जी हां भाइयों, हम आपको बताएंगे कि राजस्थान में कहां कहां बरसात आएगी और कहां कहां बरसात आई थी जिससे जान मान की हानि हुई। वो सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो अंत तक पूरा देखना। और जो भाई से जुड़ना चाहता है, कोने में लाल कलर का सब्सक्राइब बटन उसको दबाकर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। साथ ही बेल आइकन जरूर दबाना ताकि मैंने कोई भी नेक्स्ट डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा आपके पास। तो चलो भाई स्टार्ट करते हैं। अलर्ट, राजस्थान में भारी बारिश की संभावना। दौसा में 2 इंच तक बारिश हुई है भाइयों। मानसून 5 जुलाई तक आने की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। जी हां भाइयों, राजस्थान में अगले 48 घंटे में प्री मानसून बारिश का दौर शुरू होने की मौसम विभाग ने संभावना जताई है। दूसरी तरफ मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे में पूर्वी राजस्थान के कुछ इलाकों में भारी बारिश होने और दक्षिणी पश्चिमी राजस्थान में धूल भरी हवा चलने के साथ मेघ गर्जन के साथ छिटपुट बौछारें होने की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। वहीं मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली और उत्तर प्रदेश में भी प्री मानसून गतिविधियां बढ़ने और विंड पैटर्न में आए बदलाव के असर से बीते रविवार को राजधानी जयपुर समेत चूरू, सीकर समेत कई इलाकों में बारिश का दौर रुक रुक कर चला। चक्रवात वायु के असर से 2 दिन तेज बारिश की संभावना जताई गई है। वायु चक्रवात के दिशा परिवर्तन और गुजरात जाने के बाद फिर से उत्तर की ओर जाने की संभावना जताई है। इसके बाद प्रदेश में 18 से 20 जून तक बारिश की संभावना है, लेकिन जयपुर में 19 और 20 जून को अच्छी बारिश होने की संभावना है। स्थानीय मौसम केंद्र के अनुसार शहर में अगले 24 घंटे में बादल छाए रहने तथा हल्की बारिश होने का तो अनुमान है। मौसम विभाग के अनुसार गुजरात के तटीय इलाकों से दूरी बना चुका है चक्रवाती वायु तूफान फिर से अपनी दिशा बदलकर गुजरात के तटीय इलाकों की ओर मुड़ गया है। हालांकि यह आज मध्य रात्रि तक कमजोर पड़ सकता है, लेकिन इससे तटीय इलाकों में डीप डिप्रेशन बनने पर फिर भी दक्षिणी पश्चिमी इलाकों में 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से धूल भरी हवा चलने की आशंका जताई है। दौसा में भी 2 इंच तक बारिश। पूर्वी राजस्थान में रविवार को प्री मानसून बारिश हुई। दौसा जिले के नांगला राजावतान तहसील मुख्यालय पर लगे वर्षामापी यंत्र में 50 mm तक तथा सिकराई में 41 mm बारिश दर्ज की गई है। लालसोट में 18, राहुवास में 15 mm, मोरेल 8, लवाण 13, बांदीकुई 7 तथा रेडियो में 4 mm बरसात रिकॉर्ड दर्ज की गई है। मौसम विभाग के निदेशक शिव गणेश का कहना है कि अरब सागर में आने वाली नम हवाओं के कारण साइक्लोन सर्कुलेशन विकसित हो गया है, जिससे प्री मानसून बारिश हुई है। प्रदेश में मानसून 5 जुलाई तक आने की संभावना है। चूरू में रविवार सुबह करीब 3 घंटे में 5.8 mm बारिश गिरी। जयपुर में करीब 1 घंटे जोरदार बारिश हुई तथा 9.2 mm बारिश रिकॉर्ड दर्ज की गई। सुजानगढ़, सरदार शहर, रतनगढ़ तथा झुंझुनू में प्री मानसून की अच्छी बरसात और मौसम सुहाना हो गया। वहीं हम बात करते हैं, इस गर्मी में पहली बार 35 डिग्री पर आया है पारा। राजधानी में लगातार दूसरे दिन बारिश में गर्मी में राहत दी है। पूरी राजस्थान में प्री मानसून की बारिश में जयपुर भी भीगा। दोपहर 12 बजे से लेकर आधे घंटे तक बरसात हुई। इस दौरान 9.2 mm बारिश रिकॉर्ड की गई। बारिश के बाद तापमान में 9.4 डिग्री गिरावट आई है। बारिश से पहले तापमान 34.4 डिग्री था, जो गिरकर 25 डिग्री पर आ गया। इधर गर्मी बढ़ी और उसके साथ रविवार और राजधानी में पहली बार तापमान 35 डिग्री पर रिकॉर्ड हुआ है। वहीं जयपुर में पिछले जून के दिनों में तुलना करें तो इस बार इस दिन में सर्वाधिक बारिश हुई है। करीब आधे घंटे बरसात होने के बाद शहर भीग गया, सड़कों पर पानी भर गया। सी स्कीम, नारायण सर्किल, वैशाली नगर, सोडाला, श्यामनगर, मानसरोवर, MI रोड, परकोटे सहित कई इलाकों में अच्छी बरसात हुई। कई कालों में पानी भरने से लोग परेशान हुए हैं। तो भाई ये थी हमारी मौसम विभाग की जानकारी, जिसको लेकर राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, उत्तर प्रदेश इन राज्यों में 24 घंटे के अंदर भारी बरसात की संभावना जताई गई है। अगर आप यहां के रहने वाले हो तो जान मान की हानि से आप बचने के लिए सावधानियां बरत सकते हो। तो भाई आप भी अपने राज्य जिले का मौसम विभाग की जानकारी हमारे द्वारा पाना चाहते हो, तुरंत कमेंट करें कमेंट बॉक्स में जाकर अपना नाम और राज्य या जिले का नाम, ताकि हम आपको हमारी नई वीडियो में आपके राज्य या जिले की मौसम विभाग की जानकारी आपको तुरंत दे सके। इसलिए कमेंट जल्द से जल्द करें। तो भाई हम आशा करते हैं हमारी दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को ज्यादा शेयर करें, फेसबुक, व्हाट्सएप सभी जगह, ताकि सभी भाइयों तक ये खबर पहुंचे, वो भी अपने इलाके का मौसम विभाग की जानकारी पा सके। इसलिए वीडियो को ज्यादा शेयर करें। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, कोने में लाल कलर का सब्सक्राइब बटन उसको दबाकर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। साथ ही बेल आइकन जरूर दबाना ताकि मैंने कोई भी नेक्स्ट डालूं उसको नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा आपके पास। तो वीडियो में आज कितना ही भाइयों। जय हिंद, जय भारत।